सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। This video is brought you by Motorcycle Plaza. Check description for more information. अस्सलामुअलैकुम ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, माय नेम इज़ अरसलान अहमद एंड यू आर वाचिंग पीके बाइक्स। तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए जिस बाइक का रिव्यू लेकर आया हूँ वो है यूनाइटेड का 2021 मॉडल है। सबसे पहले हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको स्टैनले की सपोर्ट मिलती है। उसके अलावा स्केयर लाइट आपको मिलती है जो कि जैसा कि आपको होंडा CG125 में भी मिलती है, और वही सेम इंडिकेटर्स, वही सेम यूनाइटेड का लेबल। और यहाँ पर अगर फ्रंट टायर की बात करें तो जो स्ट्रेट ग्रिप्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती हैं। फ्रंट टायर की यहाँ पर अगर हम बात कर लें साइज़ की तो यहाँ पर आपको 2.50 का यहाँ पर इसका फ्रंट टायर मिल जाता है। अगर इसके स्पोक्स ट्रिम्स की बात कर ली जाए तो अगर आप क्वालिटी की बात कर लिए तो यहाँ पर आपको जो स्पोक्स ट्रिम्स का साइज़ मिलता है वो 18 इंचज़ का फ्रंट पर आपको स्पोक्स मिल जाता है। मैंने 2020 मॉडल का भी रिव्यू किया था, मुझे इसकी जो स्पोक्स हैं वो 2020 मॉडल से ज़रा बेहतर देखने के लिए मिल रहे हैं क्योंकि थोड़ी सी मोटाई आई है इनके स्पोक्स ट्रिम में। अगर इसके टायर की बात कर लीजिए तो यहाँ पर आपको पैंथर का टायर मिलता है, जबकि पहले जो इसमें 2020 मॉडल आता था उसमें आपको आई थिंक सो डायमंड का टायर देखने के लिए मिलता था। उसके साथ साथ फ्रेंड्स हम बात करते हैं इसके रेयर टायर की। 3.00 का आपको यहाँ पर भी इसका रेयर टायर मिल जाता है, और मोटे स्पोक्स जो कि फ्रंट टायर से ज़रा ज़्यादा मोटे हैं। मैं आपको क्लोज करके भी दिखाता हूँ। इसकी जो हब की क्वालिटी वो भी आप मुलाहिजा फरमा सकते हैं, और 17 इंचज़ के यहाँ पर आपको इसके स्पोक्स का साइज़ मिलता है। फ्रंट से एक पॉइंट कम है, फ्रंट पर आपको 18 मिलता था और रेयर पर आपको 17 मिलता है। वो सिर्फ इस वजह से है क्योंकि रेयर टायर का जो साइज़ है वो थोड़ा छोटा रखा गया है और टायर थोड़ा सा जो रेयर का है वो थोड़ा बड़ा कर दिया गया है। इसके अलावा फ्रेंड्स जो सस्पेंशन आपको रेयर पर मिलते हैं वो फिक्स सस्पेंशन है, इनको आप हार्ड एंड सॉफ्ट नहीं कर सकते। लेकिन अगर देखा जाए तो फिजिकली इनके जो सस्पेंशन है 125 यूनाइटेड वालों के थोड़े से सॉफ्ट होते हैं। मीटर की बात कर लें तो मीटर में आपको ड्यूल ऑप्शन स्पीडोमीटर एंड टैकोमीटर। राइट ग्रिप की बात करें तो राइट ग्रिप में होंडा CG125 की तरह कोई भी डिस्टर्बेंस बटन नहीं है। अगर लेफ्ट ग्रिप की बात कर लें तो हाई एंड लो बीम का ऑप्शन, हेडलाइट ऑन ऑफ का ऑप्शन, इसके अलावा आपको इंडिकेटर का ऑप्शन और हॉर्न जैसी ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो अभी आपके लिए चलते हैं मेन इसके टैंक की तरफ। टैंक की क्वालिटी आप मुलाहिजा फरमा सकते हैं। अगर सिर्फ कैप की बात करें तो कैप इजीली मूव हो रहा है, राइट लेफ्ट इजीली जा रहा है। और यहाँ पर अगर किसी और टैंक के कैप की बात करें तो काफ़ी ज़ोर लगता है, लेकिन ये इजी है। यहाँ से आपको पता लगता है कि जो क्वालिटी है उसकी तरफ काफ़ी गौर दिया गया है। छोटी से छोटी चीज़ को जो है वो उसकी तरफ जो है तवज्जो दी गई है। अगर इसकी टैंक पर इसके ग्राफिक्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको जो ग्राफिक्स हैं वो थोड़े से मिलते जुलते येलोइश, जिस तरह के होंडा CG125 वालों ने अपने ग्राफिक्स में कलर यूज़ किया, येलो कलर। एक बात बताऊं, मुझे जो 125 के जितने सेगमेंट के बाइक हैं उसमें लाइट पर्पल कलर या फिर ब्लू कलर या फिर ये येलो कलर देखने के लिए अगर थोड़ा सा ऑरेंज टच जो भी है मतलब मुझे बेहतर देखने के लिए मिल रहा है। उसके अलावा फ्रेंड्स आपको इसकी सीट की जो क्वालिटी है वो भी आपको दिखा देता हूँ। इसकी जो सीट की क्वालिटी है वो अगर देखा जाए तो सीट की हाइट काफ़ी ऊँची है। उसके अलावा पीछे आपको यूनाइटेड लिखा देखने के लिए मिल जाता है, और ये एक सॉफ्ट सीट है। मैंने खुद जायज़ा इसका लिया है, चेक किया है, इसको प्रेस करके चेक किया तो मुझे काफ़ी सॉफ्ट सीट देखने के लिए मिलती है। उसके अलावा फ्रेंड्स इसकी जो रेयर लाइट है, जो इंडिकेटर्स हैं वो भी होंडा के जैसे ही हैं, यानी कि अब आपको पार्ट्स की टेंशन नहीं है। रेयर टायर की ग्रिप वगैरह भी आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम बात कर लेते हैं इसके इंजन की। आपको बताता चलो इस बाइक में हमें जो इंजन मिल जाता है वो है 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड इंजन है, और OHV की टेक्नोलॉजी यहाँ पर मिलती है। उसके साथ साथ यूरो 2 की टेक्नोलॉजी भी आपको मिलती है। OHV की टेक्नोलॉजी जो है वो ओवरहेड वाल्व की टेक्नोलॉजी है। उसके साथ साथ जो इसमें कार्बोरेटर यूज़ हो रहा है वो भी आप मुलाहिजा फरमा सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये बाइक 125cc कैटेगरी में आता है, लेकिन अगर इसकी रियल डिस्प्लेसमेंट की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आप खुद भी चेक कर सकते हैं। ये 124 क्यूबिक सेंटीमीटर का इसका रियल डिस्प्लेसमेंट है, और ज़्यादातर बाइक्स में अमूमन आप देखेंगे कि इंजन पर इस तरह का कुछ नंबर लिखा होता है। ये इसका शो करता है कि इसकी ये कितने सीसी बाइक है, इसमें इंजन कितनी कैपेसिटी का लगा हुआ है। उसके अलावा फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं कि कितना रिलायबल बाइक है। किक को मैं चेक कर रहा हूँ, ब्रेकिंग को चेक कर रहा हूँ, मतलब हर चीज़ में मुझे जो क्वालिटी पहले से बेहतर देखने के लिए मिल रही है। इसके अलावा आप इसका एग्जॉस्ट मुलाहिजा फरमा सकते हैं, जिसका साउंड आगे जाकर मैं आपको चेक करवाने वाला हूं। अब दूसरी साइड से आपको इंजन दिखा देता हूं। आपको बताता चलूं कि इस बाइक में आप तकरीबन 9.5 लीटर तक, यानी कि इसकी जो फ्यूल एवरेज ये फ्यूल कैपेसिटी है
वो 9.5 लीटर तक की है। और अगर इसकी शॉर्ट की बात करें तो इस बाइक में तकरीबन 30 टू 35 किलोमीटर पर लीटर आप बाइक ये आप चला सकते हैं। अगर लॉन्ग की बात करें तो 40 टू 45 किलोमीटर पर लीटर ये बाइक चलने की सलाहियत रखता है। तो ये जो फ्यूल एवरेज मैं बताता हूँ ये सिंगल बंदे की है। 2 लीटर का पेट्रोल रिजर्व इसमें लगता है। उसके साथ साथ 1 लीटर का इंजन ऑयल है। इंजन ऑयल के बारे में आपको बता दूं कि अच्छी क्वालिटी का अगर आप इंजन ऑयल यूज़ करें तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। और मेरी जो रिकमेंडेशन है वो किक्स है, लिक्वी मॉली है या फिर हैवोलिन का जो ओरिजिनल ऑयल है। रियर सस्पेंशन मैंने जैसा कि आपको पहले भी बताया ये फिक्स सस्पेंशन है, इनको आप हार्ड एंड सॉफ्ट करने की ऑप्शन नहीं मिलती। लेकिन यूनाइटेड में जो मैन्युफैक्चरिंग आते हैं वो सॉफ्ट आते हैं, आप बैठेंगे आपको जंप ज़्यादा इतना फील नहीं होगा। पेंट की क्वालिटी दिखाता चलूँ आपको तो क्रिस्टल पल्स हैं वो आप देख सकते हैं। इसमें जो क्वालिटी है क्रिस्टल पल्स की वो जो मिकदार है मुझे थोड़ी सी कम देखने के लिए मिल रही है। जिस तरह से चमक होती है वो चमक मुझे नज़र नहीं आई। लेकिन इसकी जो पेंट क्वालिटी है, जो डिज़ाइन है वो ठीक है, बेहतर है, देखने के लिए ठीक लग रहा है इस प्राइस रेंज में, जो मैं आपको लास्ट में अभी बताऊंगा। अभी बाइक की थोड़ी सी सैर करेंगे नीचे से और साथ साथ बात करेंगे इसके बोर स्ट्रोक, टॉर्क, हॉर्स पावर वगैरह चीज़ों के बारे में बात करेंगे। बोर की बात कर लें तो यहाँ पर आपको 56.5 mm का बोर मिल जाता है। स्ट्रोक की बात करें तो 49.5 mm का आपको स्ट्रोक मिल जाता है। कंप्रेशन रेशो की बात कर लें तो 9.1:1 का आपको यहाँ पर इसका कंप्रेशन रेशो मिल जाता है। हॉर्स पावर की बात कर लें तो 10.5 bhp की हॉर्स पावर मिल जाती है जो कि 6500 रुपये में मिलती है। टॉर्क की बात कर लें तो 7.5 न्यूटन मीटर की टॉर्क मिल जाती है जो कि 5500 रुपये में मिलती है। टॉप स्पीड की बात कर लें तो ये बाइक तकरीबन 110 टू 120 किलोमीटर पर आवर चलने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा फ्रेंड्स अभी हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइस के बारे में। आपको बताता चलूँ इस बाइक की अभी की जो प्राइस आ रही है वो है तकरीबन 85,000 रुपये। जी हाँ फ्रेंड्स, 85,000 रुपीज़ आ रही है। अगर आप जाकर पीके बाइक्स का बताते हैं तो आपको इस बाइक में अच्छा डिस्काउंट भी मिलेगा। उसके अलावा इस बाइक में आपको इंस्टॉलमेंट प्लान वगैरह भी मिलेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूंगा, वहाँ पर जाकर आप इसके इंस्टॉलमेंट प्लान वगैरह चेक कर सकते हैं। अभी हम बाइक को स्टार्ट करेंगे, चेक करेंगे इसके साउंड को और वीडियो का एंड कर देंगे।